नबी करीम खातमी जी सल असलम एक रात मक्का की एक गली से गुजर रहे थे कि उन्हें एक घर में से किसी के रोने की आवाज आई आवाज में इतना दर्द था कि आप नबी जीस हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लासम ने अखियार बेख्तियार बे उस घर में दाखिल हो गए देखा तो एक नौजवान रो रहा है आप खातम नबी जीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा अलैहि वसल्लम ने वजह पूछी तो उसने बताया कि मैं एक गुलाम हूं सारा दिन अपने मालिक की बकरियां चराता हूं शाम को थक कर जब घर आता हूं तो मेरा मालिक मुझे गंदम की एक बोरी पीसने के लिए देता है जिसको पीसने में सारी रात लग जाती है मैं अपनी किस्मत पर रो रहा हूं कि मेरी भी क्या किस्मत है मैं भी तो एक गोश्त पोस्त का इंसान हूं मेरा जिस्म भी आराम मांगता है मुझे भी नींद सताती है लेकिन मेरे मालिक को मुझ पर जरा भी तर्स नहीं आता क्या मेरे मुकद्दर में सारी उम्र इसी तरह रो रो के जिंदगी गुजारना लिखा है नबी खातमी जीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल वसलम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे मालिक से कहकर तुम्हारी मुशक्कत तो कम नहीं करवा सकता क्योंकि वो मेरी बात मानेगा या नहीं मानेगा हां मैं तुम्हारी थोड़ी मदद कर सकता हूं कि तुम सो जाओ और मैं तुम्हारी जगह पर चक्की पीसता हूं वो गुलाम बहुत खुश हुआ और शुक्रिया अदा करके सो गया आप खातमनबी जी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम उसकी जगह चक्की पीसते रहे सुबहानल्लाह जब गंदम खत्म हो गई तो आप उसे जगाए बगैर वापस तशरीफ ले आए दूसरा दिन फिर आप वहाँ तशरीफ ले गए और उस गुलाम को सुनाकर उसकी जगह चक्की पीसते रहे तीसरा दिन भी यही माजरा हुआ कि आप उस गुलाम की जगह सारी रात चक्की पीसते और सुबह को खामोशी से अपने घर तशरीफ ले आते चौथी रात जब आप वहां गए उस तो गुलाम ने कहा आए अल्लाह के बंदे आप कौन हो और मेरा इतना ख्याल क्यों कर रहे हो आप गुलामों से ना किसी को कोई डर होता है और ना कोई फायदा तो फिर आप ये सब कुछ किस लिए कर रहे हो आप खातमनबीजन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल वसलम ने फरमाया कि मैं ये सब इंसानी हमदर्दी के तहत कर रहा हूं इसके अलावा मुझे तुमसे कोई गार्ज नहीं है उस गुलाम ने कहा कि आप कौन हो फिर इशरार किया कि आप कौन हो जो मुझ गुलाम की आप इतनी हम कर रहे हो मुझ गुलाम के ऊपर मेरे ऊपर इतना रहम कर रहे हो कि मेरी खातिर मुसलसल आप रात को चक्की पीसते हो और तीन दिन हो गए आज चौथा दिन फिर आए आप मुझे बताओ कि आप हैं कौन अपने बारे में बताएं कि मुझे गुलाम के ऊपर आप तर्स खा रहे हैं। तो आप खातम सल नबी करीम फरमाया क्या तुम्हें इल्म है कि मक्का में एक शख्स ने नबूत का दावा किया है उस गुलाम ने कहा हाँ मैंने सुना है कि एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद सल्लाम है अपने आप को अल्लाह का नबी कहता है आप खातमनबी जीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम ने फरमाया कि मैं वो ही मुहमद हूं ये सुनकर उस गुलाम ने कहा कि अगर आप ही वो नबी हैं तो मुझे अपना कलमा पढ़ाइए सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह अकबर क्यों इतना शफीक और मेहरबान कोई नबी ही हो सकता है जो गुलामों का भी इस कदर ख्याल रखे आप खातम नबी सल वसल्लम ने उन्हें कलमा पढ़ाकर मुसलमान कर दिया फिर दुनिया ने देखा कि उस गुलाम ने तकलीफें और मुशक्तें बर्दाश्त की लेकिन दामन मुस्तफ़ा न छोड़ा सुबहान अल्लाह उन्हें जान देना तो गुवारा था लेकिन इतने शफीक और मेहरबान नबी का साथ छोड़ना गुवारा ना था आज दुनिया उन्हें हजरत नाम से जानती है सुबह अल्लाह सुबहान अल्लाह नबी करीम खातमी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल वसलम की हमदर्दी और मोहब्बत ने उन्हें आप सल्लम का बेलोस गुलाम बनाकर रहती दुनिया तक मिसाल बना दिया इस वाक्य से जो हमें सबक मिला कि हर काम अल्लाह की रजा के लिए करते जाए किसी से अजर की उम्मीद न रखें क्योंकि अज़र अल्लाह की जात ने देना है कुछ लोग कहते हैं कि उसने बुरा किया इसलिए तुम भी उसके साथ उसके साथ काम न करो नहीं नहीं अल्लाह के नबी दरूद खातमी हजरत मोहम्मद के इखलाक अपनाने की कोशिश करें इखलाक तक पहुंचने का तस्वर ही नहीं मगर कोशिश हमको बेहतरीन उमती बना सकती है हमारे प्यारे नबी खातबी जी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हसलम पर लाखों करोड़ों दरूद मेरी और मेरे वालदे और मेरी औलाद की जान भी कुर्बान करोड़ों लाखों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि पर अल्लाह तबारकवा तला हम सब को आप सल्ला वसलम की राह पर चलने की तोफ़ीक फरमाए उनकी बताई हुई बातों पर अमल करने की तोफ़ी ताफ़रमाए अल्ला तबारकवा तला हमें अपने प्यारे महबूब का सच्चा आशक बनाए अल्लाह व तला हमें अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न करें हमारी दुआएं मंजूर हो या बार इलाइस में जो गलतियाँ हो गई हों वो भी माफ़ करना अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज ना करना आमीन सुमा को फाइव। चैनल को सब्सक्राइब करें बेलक्यून को प्रेस करें फिर साजिद हुसैन शाह की जानब से असल शेयर करें सदक